Assalamu alaikum. My name is Tahir and you are watching Live HR Consultants Pakistan. आज का जो हमारा सेशन होने जा रहा है एक दफा फिर से एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है ऑस्ट्रेलिया पर ही होने जा रहा है हमारा एक सेशन जो है आज फिर से और स्पेशल हमारा आज मैक्वायरी यूनिवर्सिटी पर जो है सेशन कंटिन्यू रहेगा इंशाल्लाह बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मैक्वायरी यूनिवर्सिटीज के लिए हमारे पास इंक्वायरीज प्लेस की थी और वो जानना चाह रहे हैं आर्ट्स के बारे में फी स्ट्रक्चर के बारे में यूनिवर्सिटी के बारे में कंप्लीट डिटेल जानना चाह रहे हैं स्टूडेंट्स जो अप्लाई करना चाह रहे हैं स्पेशल मैक्वायरी यूनिवर्सिटी में तो आज हम इस पे इन डिटेल डिस्कशन करेंगे और इसी पर आज हमने डिस्कशन करने के लिए इनवाइट किया है हमारे सीनियर एडमिशन ऑफिसर हैं मिस इरम वेलकम मिस इरम आपने हमें ज्वाइन किया थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी एंड गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी थैंक यू अच्छा आज सबसे पहला मेरा सवाल आपसे ये है कि मैक्वायरी यूनिवर्सिटी के बारे में हमारे व्यूअर्स को बताइएगा कुछ मैक्वायरी यूनिवर्सिटी के बारे में इंट्रोडक्शन दीजिएगा मैक्वायरी यूनिवर्सिटी का सबसे पहले Okay, Macquarie University is one of the leading universities in Australia, located in Sydney, and it is offering basically all the important field of studies, and it is having a great ranking for all the particular courses and the field of studies. It is ranked number one, particularly for the top 1% university in Australia, and from employment rate, it's also number one ranked in Australia for having a graduate 100% employment rate in Australia. The location is, of course, as I just mentioned, Sydney, which is surrounded by almost 300 main particular companies, and it's just about 15 kilometers from CBD, which is the main location of the city and easily accessible. Moreover, coming on to the subjects and the courses, as in Pakistan, basically, the students are up to three main streams, which includes engineering, business, and IT. And the Macquarie University is offering all the courses in these three main streams, along with social sciences and all other courses in law and all that. So, I would like to define and describe the eligibility requirements one by one. Particularly, I'm going to talk about the engineering field of study. As in Macquarie University, there are many good courses of engineering program which are being offered at undergrads and postgrads level. Or hum over the years in sare hi courses mein apply kar rahe hain aur students are having very successful careers over there and the study experience altogether. So I will gonna start off with the undergrads program of engineering. Macquarie University में इंजीनियरिंग के जो कोर्सेज अंडरग्रेड लेवल पे ऑफर किए जा रहे हैं उनमें छह के बारे में बता रहे हैं सॉरी टू कट यू मेजर कोर्सेज जो ऑफर किए जा रहे हैं ना मैक्वायरी यूनिवर्सिटी व्हाट आई एम गोइंग टू दिस इज व्हाट आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट एंड टेल कि इंजीनियरिंग अंडरग्रेड लेवल पे जो ऑफर की जा रही है मैक्वायरी यूनिवर्सिटी में दे आर ऑफरिंग द सिक्स मेन स्ट्रीम्स व्हिच इंक्लूड सिविल इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिकल मेकाट्रॉनिक एंड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग अब उसके लिए मैं थोड़ी सी एंट्री रिक्वायरमेंट्स भी बताती जाऊंगी यहाँ से क्योंकि मोस्टली हमारे पास जो है वो इंटरमीडिएट का स्टूडेंट होता है जो कि डिप्लोमा प्रोग्राम के थ्रू कंटिन्यू करेगी अपनी स्टडीज ओवर देयर इन मैक्वायरी यूनिवर्सिटी तो इंटरमीडिएट के स्टूडेंट की मिनिमम 60% होनी चाहिए टू गेट एडमिशन इन डिप्लोमा प्रोग्राम वन ईयर डिप्लोमा विच इज लीडिंग टू थ्री ईयर्स बैचलर डिग्री प्रोग्राम इन मैक्वायरी यूनिवर्सिटी आईएलटीएस की रिक्वायरमेंट जो है वो ओवरऑल 6 और 5.5 in ईच है डिप्लोमा प्रोग्राम के लिए और which is going to continue for the bachelor degree program. Once you complete the diploma program, then you are progressing to the bachelor, second year of the bachelor. उसमें आपने जो भी major अपना कुछ select करना होता है, electrical है, electronic है, mechanical है, you can go and continue that major with your bachelor. Master degree के program के लिए जो engineering की faculty है, उसमें थोड़े से limited options हैं Macquarie University में, but Macquarie is offering all main courses of majors with engineering. जिसमें सबसे मेजर जो है वो इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग है इसके अलावा नेटवर्किंग एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है मोर ओवर एनवायरमेंटल एंड सेफ्टी इंजीनियरिंग विच हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड रिसेंटली इन द इनटेक ऑफ 2021 और इंजीनियरिंग मैनेजमेंट जो कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए सबसे ही ज़्यादा फेवरेट और इम्पॉर्टेंट स्ट्रीम है जिसके लिए बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड होते हैं रिसेंटली मैक्वायरी यूनिवर्सिटी ने वो भी इंट्रोड्यूस कराया है पीजी प्रोग्राम्स के लिए पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए जो एंट्री रिक्वायरमेंट है पाकिस्तान से वो मिनिमम 2.5 है विच मेक्स 60% ऑफ मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज फ्रॉम पाकिस्तान
अब जो 2.5 इनका मिनिमम एंट्री रिक्वायरमेंट है विच मेक्स ऑलमोस्ट 60% ऑफ नॉर्मली मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज फ्रॉम पाकिस्तान, उसके ऊपर मैक्वेरी यूनिवर्सिटी जो है वो स्कॉलरशिप भी ऑफर कर रही है विच इज ऑफ अ बिग अमाउंट ऑफ 10,000 ऑस्ट्रेलियन डॉलर पर ईयर। अब मैं स्टोरी टू कटिंग में आपको यहाँ पर बात करना चाहूंगा, यहाँ पर ये चीज कुछ चीजें हैं मैं स्टेप बाय स्टेप आपसे डिस्कस करना चाहूंगा, क्योंकि डेफिनेटली जो हमारे व्यूअर्स हैं वो जो है वो स्टेप बाय स्टेप हमसे जानना चाहेंगे एंट्री रिक्वायरमेंट थ्रू आईएलटीएस एंड थ्रू, तो वो मैं आपसे स्टेप बाय स्टेप माशाल्लाह बहुत जबरदस्त गाइड कर रही थी, लेकिन मैं अपने व्यूअर्स की आसानी के लिए यहाँ पर आपसे स्टेप बाय स्टेप कुछ चीजों को डिस्कस करना चाहूंगा, जैसा कि आपने मेजर कोर्सेज के बारे में बताया और उसके बाद मैं एंट्री रिक्वायरमेंट पर आ रहा हूँ कि सबसे पहले एंट्री रिक्वायरमेंट का बताइएगा कि जो एंट्री की रिक्वायरमेंट है फॉर बैचलर प्रोग्राम क्या उसके लिए परसेंटेज रिक्वायर्ड होती है मिनिमम रिक्वायर्ड यूनिवर्सिटी के लिए बच्चा जाना चाह रहा है इंटरमीडिएट के लिए, क्योंकि हमारा स्टूडेंट डिप्लोमा प्रोग्राम के थ्रू जिसको हम B2D बोलते हैं उसके थ्रू एंट्री रिक्वायरमेंट फुलफिल करता है, तो यहाँ पे मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है वो 60% है, सो यू हैव टू मेक श्योर अगर किसी स्टूडेंट की लेस देन 60% है तो ही विल नॉट बी एबल टू अप्लाई फॉर द डिप्लोमा प्रोग्राम इन मैक्वेरी यूनिवर्सिटी। मिनिमम परसेंटेज आपकी 60 होनी चाहिए और जो IELTS की रिक्वायरमेंट है डिप्लोमा प्रोग्राम के लिए दैट इज ओवरऑल 6 एंड 5.5 इन ईच फॉर द डिप्लोमा प्रोग्राम पर्टिकुलरली। और अगर जो 60% से लेस मार्क्स के लिए उन स्टूडेंट के लिए क्या रिक्वायरमेंट? अनफॉर्चूनेटली दे विल नॉट बी अलाउड एंड दे विल नॉट बी एबल टू मेक द एंट्री टू द मैक्वेरी यूनिवर्सिटी। मींस कि यहां पर जीमीएस के यहां पर इंटरेस्ट स्टूडेंट्स के लिए एटलीस्ट 60% मार्क्स होने चाहिए देन वो अप्लाई कर सकते हैं रिक्वायरमेंट इन द राइट। दैट्स वेरी ट्रू। ठीक हो गया। कोई अगर स्टडी गैप हो जी बताइएगा। इंटेक्स के बारे में भी मैं बताना चाहूंगी बिकॉज डिप्लोमा प्रोग्राम के लिए मैक्वेरी यूनिवर्सिटी इज ऑफरिंग एंड हैविंग मल्टीपल इंटेक्स जिसमें फरवरी का, मार्च का, जुलाई और नवंबर का इंटेक है, सो द स्टूडेंट्स हु आर हैविंग द रिजल्ट्स मे बी इन ऑगस्ट दे आर एलिजिबल फॉर द नवंबर इंटेक एंड इफ नॉट नवंबर दे कैन कैच अप विद द फरवरी इंटेक, सो दे आर ऑफरिंग अ मल्टीपल इंटेक्स बेसिकली फॉर द डिप्लोमा प्रोग्राम। ये ठीक हो गया। मुझे ये बताइएगा ए लेवल्स के बारे में बताइएगा, ए लेवल्स के लिए क्या ग्रेड्स चाहिए स्टूडेंट्स को? ए लेवल्स के लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट 9 बैंड्स होते हैं व्हिच इज क्वाइट इजी एंड फ्लेक्सिबल, बेसिकली 9 टेरिफ पॉइंट्स होने चाहिए आपके ए बी सी बी सी डी, दे कैन इजीली गेट एक्सेस टू द डिप्लोमा प्रोग्राम। इफ समबडी इज हैविंग मोर देन 10 पॉइंट्स टेरिफ पॉइंट्स सो ही इज एलिजिबल डायरेक्टली फॉर द बैचलर डिग्री प्रोग्राम, अगर उससे कम किसी के पॉइंट्स बनते हैं तो वो भी डिप्लोमा प्रोग्राम के थ्रू एंटर होंगे। There is also IELTS waiver for the A-level students if somebody is having A, B and C in English in O-levels, तो उनको IELTS की requirement नहीं है और वो easily जो है वो without IELTS they can proceed with their admission to the Macquarie University. ठीक ठीक है। अच्छा एक चीज़ यहाँ पर बताइएगा, O-levels का ना बच्चा जो है वो Macquarie University में apply कर सकता? Yes of course, O-levels fresh student can apply for the foundation year program in the Macquarie University. और उसके लिए भी मिनिमम रिक्वायरमेंट इनके लिए जो है वो सी और डी ग्रेड्स हैं वट एवर सब्जेक्ट्स यू आर स्टडिंग, बिकॉज यहाँ पे सारी ही फील्ड्स ऑफ स्टडीज अवेलेबल हैं, बिजनेस, आईटी, इंजीनियरिंग, साइंसेज, सोशल साइंसेज, सो फाउंडेशन ईयर प्रोग्राम के लिए ओ लेवल्स का फ्रेश स्टूडेंट जो है वो एलिजिबल होता है। वन ईयर फाउंडेशन इसमें दो स्टैंडर्ड्स हैं, इंटेंसिव और स्टैंडर्ड फाउंडेशन है, और उसके थ्रू दे कैन प्रोसीड देयर एडमिशन फॉर द मैक्वेरी यूनिवर्सिटी। और O-levels वाले students के लिए भी if they are having ABC in their English, so IELTS is not the requirement. Macquarie is accepting them on the grades of AB and C if they are having in the English subject. ठीक है, ये बताइएगा 2 year bachelor's consider किया जा रहा है Macquarie University में, for example पाकिस्तानी 2 year bachelor's application 90% Macquarie is not taking the profile with 2 years bachelor's and 2 years master degree program, लेकिन 2 years का bachelor's तो बहुत ही मुश्किल है। They are accepting basically of a 4 years bachelor where the student is going to be go for the master degree program, but it depends, we can place the application and we can discuss with the faculty, we can wait for the decision of the faculty. Straight away you cannot say a no to the student with 2 years background. Let's see ki agar business or IT ke students and they are having a fresh 2 years bachelor's from a recognized section 102 university from Pakistan, so we can place the application for the credit hour transfer program. So we might be having a chances of accepting the application. जी ठीक हो गया। नेक्स्ट सवाल से पहले मैं अपने ऑडियंस को एक प्रिपरेशन फॉर्म करना चाहूंगा, जैसे कि आप हमारा सेशन देख रहे हैं कंटिन्यू है, आज हमारा सेशन रिक्वायर्ड यूनिवर्सिटी में, अभी हमसे अपनी लाइव कॉल्स को
लाइव कॉल्स करके अपनी इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं जो इंटरेस्टेड है, स्पेशली मैकवायर यूनिवर्सिटी में आईएलटीएस से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन चाह रहे हैं, स्ट्रक्चर से रिलेटेड है, यूनिवर्सिटी से रिलेटेड है, जो भी ओवरऑल आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड आपकी जो भी इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड है, आपको आज लाइव आपकी कॉल्स ली जाएंगी और लाइव आपको इन्फॉर्मेशन जो भी आपको रिक्वायर्ड है इंशाल्लाह कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी 03-4747-043 पर। अभी कॉल कीजिए लाइव, आपकी जो भी क्यूरीज है आपकी तमाम क्यूरीज को लाइव क्लियर किया जाएगा, या फिर आप अभी नीचे कमेंट सेक्शन पर अपनी क्यूरीज को क्लियर कर सकते हैं। जी मिस्टर, नेक्स्ट मेरा सवाल आपसे ये है कि बताइएगा 4 ईयर बैचलर्स के लिए क्या रिक्वायरमेंट्स है, मिनिमम सीजीपीए क्या रिक्वायर्ड करिए रिक्वायरमेंट्स। Once the student is having a 4-year degree from Pakistan, so he is eligible for the master degree program, ठीक है? और यहाँ पे हमारे जो section 1 और 2 की universities हैं, उनके लिए जो minimum requirement है, even from section 3 universities, that is 2.5 CGPA, which is the minimum requirement. In the previous years, McQuarrie were accepting with even a low CGPA of 2.2, 3, or even 1 for certain programs, but now the minimum CGPA requirement is 2.5. which makes almost a 60-65% of most of the universities. अब इसमें जितने भी disciplines हैं, field of studies हैं, like engineering, business, IT, social sciences, उनमें सारे ही courses के लिए students eligible हैं with 2.5 CGPA, minimum 2.5 CGPA. और जो master degree program है, उनमें main intakes Macquarie University में 2 ही हैं, July and February, as we are heading towards the February 2021 session. So the applications are open now and students can apply for any course related to their interest in business, IT or engineering. Unke liye abhi admissions open and they can apply. If somebody is having or going to get the result maybe in December with the hope certificate and of the last semester, they are eligible. Wo apna IELTS prepare kar sakte hain aur conditional offer arrange kar sakte hain. And I would also like to talk about the scholarship, which is the main significant feature of Macquarie University, as they are offering $10,000 per year scholarship. Let's see, if the master degree program is for 2 years, so each year the student is going to get $10,000 scholarship, which really is a big study grant. And the eligibility criteria is just to get the offer letter upon 2.5 CGPA. If somebody is having a 2.5 CGPA, he or she is eligible for that particular scholarship. So I think this is a great opportunity and a big incentive on the part of Macquarie University to get admission. I really would like to encourage the student to get their offers and to secure this particular scholarship, which is available for the upcoming intake for Macquarie University. ठीक है, मैं स्कॉलरशिप पे तो आता हूँ, नेक्स्ट मैं अपना सवाल करूंगा, इससे पहले मैं यहाँ पर अपना सवाल क्लियर करना चाहूंगा। जी आवाज आ रही है मिस मीरम आपको? देयर वाज मिस विद डिस्टॉर्शन, नाउ आई कैन हियर, कैन यू प्लीज रिपीट योर क्वेश्चन व्हाट यू वर आस्किंग। मैं अपना जो है आपको सवाल मैं अपना आपसे अगेन रिपीट करना चाह रहा हूँ यहाँ पर स्कॉलरशिप का, तो मैं डिस्कस करता हूँ आपसे। इससे पहले मेरा यहाँ पर सवाल आप पहले क्लियर कर दें कि स्पेसिफिक मैक्वायरी यूनिवर्सिटी के लिए यहाँ पर यूनिवर्सिटी होनी चाहिए या बैचलर्स किसी भी यूनिवर्सिटी से हुआ है तो स्टूडेंट्स मैक्वायरी यूनिवर्सिटी में, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज हैं जो एक सेक्शन वाइज यूनिवर्सिटीज को ले रही है स्टूडेंट्स को, पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को, तो क्या मैक्वायरी यूनिवर्सिटी में भी सेक्शन वाइज कुछ ऐसा क्राइटेरिया है? That's a very good question, Tahir. I really would like to elaborate the things on that part because there are many universities in Australia which are not accepting certain particular universities from Pakistan. But fortunately, Macquarie University is the one university which is accepting actually Pakistani students from all three Section 3 universities, Section 1, 2 and 3. And they are accepting Section 3 university with a good CGPA student. So Macquarie University is accepting from Section 3 universities students in every field of studies with the 2.5 CGPA. Even the CGPA requirement is not high for those Section 3 university students. So it's a very good opportunity for all those students as well who are having the degree from Section 3 University from Pakistan. They can apply and they are also eligible for that particular scholarship as well. अच्छा, मैं स्कॉलरशिप पर बात करता हूँ। स्कॉलरशिप में जैसे अभी आपने बताया कि $10,000 तक की स्कॉलरशिप प्रोवाइड है, मुझे ये यहाँ पर चीज बताइएगा, डेफिनेटली हमारे व्यूअर्स, एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है हमारे व्यूअर्स के लिए भी, कि यहाँ पर ये आप चीज क्लियर कीजिएगा कि $10,000 जो यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप प्रोवाइड कर रही है वो क्या मेरिट बेस पर कर रही है, जो नॉर्मल स्टूडेंट्स भी है, फॉर एग्जांपल लेट्स से 3.3 या 3.4 सीजीपीए मेरिट बेस पर स्कॉलरशिप $10,000 की,
ऑफर करिए, तो इससे अगर लेस स्टूडेंट है जो कि नॉर्मल स्टूडेंट अप्लाई करना चाह रहे तो क्या उन स्टूडेंट्स के लिए भी ये स्कॉलरशिप अवेलेबल होगी या नहीं, ये बताइए। Yes, Macquarie University is basically very good and fortunate in this way that they are offering this regional scholarship. And in most of the university, your question is very right and true that most of the universities are offering the scholarship within the country, where the student has to have a CGPA of more than 3.1 or 3 CGPA, which makes almost 70 to 75%. But when it comes to the Macquarie University, so there is no particular requirement of a 3 CGPA or any section university from Pakistan. It is basically a regional scholarship, and whoever is having a 2.5 CGPA from any section university from Pakistan, they are eligible for this particular scholarship. जी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद मुझे ये बताइएगा कि जो मास्टर प्रोग्राम वो Macquarie University में 1 year मास्टर प्रोग्राम ऑफर किया जा रहा है या 2 year प्रोग्राम मास्टर जो है वो ऑफर किया जा रहा है? Okay, when it comes to the duration of the course, so most of the courses are of a 2 years duration when it comes to the engineering, business and IT. Mostly courses 2 years ke hi hain, jiske upar aapko 2 years ka post study work permit milta hai. You are eligible to avail that post study work permit in Australia. There are very few programs which are of a 1 or 1.5 years, and if somebody is having, I mean, eligible or if they are requiring for those particular courses only, they can adopt, or most of the courses are of 2 years duration. जी ठीक हो गया। पीएचडी के लिए भी मैं यहाँ पर डिस्कस करना चाहूँगा। मोस्टली स्टूडेंट पीएचडी के लिए जाना चाह रहे होते हैं ऑस्ट्रेलिया में, डिफरेंट यूनिवर्सिटी, लेकिन स्पेशली मैं Macquarie यूनिवर्सिटी के बारे में हमारे पास इंक्वायरीज भी रिसीव हुई थी स्टूडेंट्स की तरफ से, पीएचडी के लिए वो जानना चाहते हैं, तो पीएचडी के लिए जरा बताइएगा। That's very true. There are lots of students with the PhD requirements and PhD courses actually, and Macquarie University is one of those universities which are having a very strong PhD department and PhD research programs altogether. They are having a very good supervisors which are available in every field of study, whether it's the engineering, IT or business. हमारे बहुत सारे students over the years गए भी हैं, they are having a very successful PhD career over there. पीएचडी के लिए ऑब्वियसली आपको सुपरवाइजर ढूंढना होता है। देयर आर फ्यू इंटीग्रेटेड प्रोग्राम्स वेयर यू कैन प्लेस द एप्लीकेशन विदाउट हैविंग द सुपरवाइजर, बट इन मोस्ट ऑफ द कोर्सेज यू नीड टू हैव द सुपरवाइजर बाय सेंडिंग योर प्रपोजल टू द सुपरवाइजर, एंड वंस यू आर बीइंग एक्सेप्टेड बाय द सुपरवाइजर देन वी कैन प्रोसीड विद योर एडमिशन एंड रेस्ट ऑफ द वीजा प्रोसेस फ्रॉम एचआर कंसल्टेंट्स। ठीक हो गया। नेक्स्ट मेरा सवाल आपसे ये बताइएगा, Macquarie University लॉ से रिलेटेड प्रोग्राम्स ऑफर कर रही है? Yes, we are offering, Macquarie University is offering a law program which are of a limited level, but they are offering all the law programs. Unki limitation sirf ye hai ki most of the courses are of a 1 or 1.5 years, jisme corporate commercial law hai, legal law corporation hai aur civil law, ye sare courses available hain, but most of the courses with law they are of a 1 or 1.5 years. अच्छा, एसीसी से रिलेटेड बताइएगा, एसीसी के प्रोग्राम्स ऑफर किए जा रहे हैं मोस्टली स्टूडेंट, जैसा कि आपके पास इंक्वायरीज प्लेस हो रही होंगी, हमारे पास भी बहुत ज्यादा इंक्वायरीज ऐसी आई है एसीसी से रिलेटेड कि फॉर एग्जांपल Macquarie यूनिवर्सिटी में जाना चाह रहे हैं। एसीसी के कोर्सेज एज सच अवेलेबल नहीं है और ना ही ऑस्ट्रेलिया में ऑफर होते हैं, बट देयर आर मेनी अकाउंटिंग एंड रिलेटेड कोर्सेज व्हिच आर बीइंग ऑफर्ड बाय Macquarie यूनिवर्सिटी which is accredited by ACCA, CPA, जैसे यहाँ पे professional accounting और finance के courses offer किए जाते हैं which are of a 2 years duration courses, and all these courses are accredited by CPA and CFA Australia, where your degree is going to be accredited and you are recognized accountant and finance officer in Australia. So Macquarie University में business के जितने भी courses offer किए जा रहे हैं most of them are accredited by the professional bodies like CPA and CPA. वो चाहे इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं, चाहे आईटी के हैं या बिजनेस में, इफ द स्टूडेंट इज हैविंग अ 4 सेमेस्टर्स कंप्लीटेड ओवर हियर विद द मिनिमम सीजीपीए ऑफ 2.5, सो ही और शी इज एलिजिबल टू अप्लाई फॉर द क्रेडिट आवर ट्रांसफर प्रोग्राम इन Macquarie यूनिवर्सिटी।
और अकॉर्डिंग टू द फैकल्टी एग्जम्पशन उसमें चाहे वो 1 ईयर की एग्जम्पशन बनती है या 1.5 ईयर्स की बनती है, रिमेनिंग 2 ईयर्स और 2.5 ईयर्स स्टूडेंट इज एलिजिबल टू कंटिन्यू देयर बैचलर डिग्री प्रोग्राम इन रिक्वायर्ड यूनिवर्सिटी इन बिजनेस आईटी इंजीनियरिंग ऑल द फील्ड्स। अच्छा अभी स्टूडेंट का ये सैयद उमर अब्बास है वो इंक्वायरी में प्लेस किया है, अभी वो जानना चाह रहे हैं कि क्या इंक्वायरी यूनिवर्सिटी का विदाउट आईएलटीएस एडमिशन प्रोसेस कर रही है नहीं कर रही है। Without IELTS admission process करती है, but only for O-level students and whoever is having A, B or C grade in English subject in their O-levels, only those students can proceed without IELTS. Otherwise, तमाम students को IELTS करना पड़ेगा। It means के without IELTS apply नहीं किया जा रहा। नहीं किया जा सकता। Intermediate का या bachelor's का student without IELTS apply नहीं कर सकते। They need to get their IELTS. ठीक हो गया। अच्छा। उसके बारे में इसके बाद डिस्कस करना चाहूंगा मैं आपसे कि स्टूडेंट्स जो है वो जानना चाह रहे होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैक्वायरी यूनिवर्सिटी पे डिस्कशन हो रही है हमारी, वो स्टूडेंट जानना चाह रहे हैं मैक्वायरी यूनिवर्सिटी पे। डिस्टॉर्शन ऑन योर पार्ट, आई कांट हियर यू प्रॉपर्ली एक्चुअली। जी मैम, जी मिस आवाज आ रही है? जी आई सी मच बेटर नाउ। जी मैं, मेरा सवाल ये है आपसे कि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो स्पेशली मैक्वायरी यूनिवर्सिटी में जाना चाह रहे हैं और वो ये जानना चाह रहे हैं क्या हम वहाँ जाकर ड्यूरिंग स्टडी जॉब कर सकते हैं, और अगर कर सकते हैं तो हमें कितना वर्क अलाउ होगा, वीकली या किन बेसिस पर होता है, ये गाइड कीजिए। Yes, of course, this is your visa condition actually. All the international students are allowed to work part-time in Australia, including university में भी दो स्टूडेंट्स जा रहे हैं वो सब भी पार्ट टाइम जॉब के लिए अलाउड हैं, एंड अकॉर्डिंग टू DIVP ऑल द इंटरनेशनल स्टूडेंट्स आर अलाउड टू वर्क 40 आवर्स फोर्टनाइट ड्यूरिंग देयर स्टडीज व्हिच मेक्स 20 आवर्स ऑफ कोर्स अ वीक, वो अलाउड होते हैं। उसमें आप जो भी पार्ट टाइम जॉब्स आपको मिलती है, वो चाहे रेस्टोरेंट्स है, वट एवर, दे आर डिफरेंट टाइप ऑफ पार्ट टाइम जॉब्स अवेलेबल जिसमें आप अपनी लिविंग वगैरह काफ़ी हद तक कवर कर सकते हैं। अच्छा, इसमें यानी कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, मींस कि ड्यूरिंग स्टडी जो है वो स्टूडेंट जॉब कर सकते हैं। यस ऑफ कोर्स, दे कैन वर्क पार्ट टाइम 40 आवर्स फोर्टनाइट और दे रियली कैन टेक अ बिग पार्ट फॉर देयर लिविंग कॉस्ट, उसमें आप अपनी लिविंग वगैरह काफी अच्छे तरीके से जो है वो मैनेज कर सकते हैं। ठीक है, ये बताइएगा मिस सिरम यहां पर कि इनटेक के बारे में जानना चाहूंगा, इंक्वायरी यूनिवर्सिटी की पूरे ईयर में कितनी इनटेक्स होती हैं और जो कमिंग इनटेक है उसके बारे में। Macquarie University is mainly offered two intakes, February or July ka intake hi hai, just at the diploma and foundation level they are offering multiple intakes, otherwise Macquarie mein do hi main intakes hain, February ka aur July ka, and as we are having and heading towards Feb 2021 session, jiske liye inke sare hi admissions or courses open hain, students can apply, usme abhi kafi acha time hai, वैसे भी Australia mein aapko admission aur apna process karne ke liye 4 to 5 months chahiye hote hain. So this is a very good time for all the students who are having their results or waiting for their results that they can apply for their conditional offers, and meanwhile they can prepare for their IELTS, they can prepare for their financials, and they can catch up the intake very well before time. It's a very good time for all those students who are interested to apply for the Macquarie University. अच्छा, ये चीज यहाँ पर क्लियर कीजिएगा, बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स जो है आपको भी जैसा कि पता है कि कंफ्यूज है, आपके पास इंक्वायरीज आती होंगी कि एडमिशन प्रोसेस है, यूनिवर्सिटी जो है वो एडमिशन दे रही है नहीं दे रही है, स्पेशली ओवरऑल तो मैं जानना चाहूंगा, लेकिन अभी स्पेशली मैक्वायरी यूनिवर्सिटी के बारे में जानना चाहूंगा कि कमिंग इनटेक के लिए स्टूडेंट को एडमिशन प्रोसेस किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा किसी। जी बिल्कुल, दैट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन, that's very true actually, and I really would like to elaborate the certain things. There is a great ambiguity on the part of the students ko bhi bahut zyada confusion bhi hai aur ambiguity bhi hai, as there are lots of rumors about all these questions and the things altogether, but I really would like to suggest to the student there is no such thing which is prevailing or existing actually. You should apply for the admission. Australia mein sare hi admissions open hain, we are just waiting for certain things on the part of the visa or the flight operations, apart from that all the admission processes, all the universities are open aur sab admissions jo hai wo process bhi kar rahi hain, offer letters generate karke de rahi hain, so you should not be confused with such irrelevant things at all. Aap apne upcoming intake ke liye apply karein, jaise Macquarie ke liye abhi February ka intake open hai and it has been started now taking the applications. You better come up with your documents. आप अपने documents लेके आएं हमारे office. The numbers are being displayed on the screen.
आप इन पे हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं हमारे ईमेल्स पे फेसबुक पे यू कैन सेंड योर एप्लीकेशंस ऑल द एजुकेशन डॉक्यूमेंट्स एंड द रेस्ट ऑफ द थिंग्स आप अपकमिंग इनटेक के लिए अप्लाई कर सकते हैं कोई भी ऐसी चीज जो रूमर्स हैं सारे उनमें से कुछ भी ट्रू नहीं है हर यूनिवर्सिटी एडमिशन भी दे रही है और प्रोसेस भी कर रही है यू बेटर अप्लाई एंड गेट एंड रिजर्व योर सीट्स एंड एडमिशन ताकि साथ साथ जैसे ही इनटेक क्लोज आता जाए तो आप बाकी की चीजें जिसमें आपके फाइनेंशियल हैं आईएस है वो भी प्रिपेयर करते जाएं ठीक है अच्छा लास्ट सवाल मेरा आपसे ये है आजकल मैक्वायरी यूनिवर्सिटी के बारे में एप्लीकेशन और स्कॉलरशिप्स के बारे में कोई डेडलाइंस है इसकी या स्टूडेंट कभी भी अप्लाई कर सकता है कोई डेडलाइंस के बारे में सो फार एज वी आर नाउ हैविंग द फैब 2021 इनटेक सो अभी तो इनकी कोई भी डेडलाइन नहीं है डेडलाइन मोस्ट प्रोबेबली बाय द एंड ऑफ जनवरी या इन द बिगनिंग ऑफ फरवरी जाके आएंगी तो अभी तो एवरीथिंग इज ओपन सो आई रियली वुड लाइक टू एनकरेज द स्टूडेंट्स कि वो अप्लाई करें एज अर्ली एज पॉसिबल बिकॉज मैक्वायरी इज अ बिग यूनिवर्सिटी of course the people from all over the world are applying because of the ranking and the facilities and the campus facilities which I also would like to explain and elaborate on the certain part like Macquarie University is providing a very good student sport facilities jisme library hai gymnasium hai inka it's a very big fast Macquarie University is the only university where they are having their own train station and it provides a very beautiful basically locations in within the premises of university where students are having a very good peaceful environment to study along with that they are offering a very vibrant and cultural life and diversity over there students bahut zyada enjoy karte hain apart from their studies and everything there are different activities being done on the part of the university as there is a one main campus of North Ryde campus of Macquarie University jisme mostly courses offer hote hain apart from city campus to yahan pe bahut hi achhi facilities aur ek bahut hi zyada multicultural environment provide kiya jata hai students ko that they really enjoy their study along with their other curricular activities as well ji thank you so much Ms. Sir आपने बहुत अच्छा ब्रीफ किया मैक्वायरी यूनिवर्सिटी पर आई होप जो स्टूडेंट जो है जाना चाह रहे हैं स्पेशली मैक्वायरी यूनिवर्सिटी से मैक्वायरी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना चाह रहे हैं जाना चाह रहे हैं और बहुत सी जो इन्फॉर्मेशन उनके माइंड में कन्फ्यूजन थी आई होप वो सब कन्फ्यूजन इस टाइम क्लियर हो चुकी होंगी क्योंकि आपने बहुत ब्रीफली और बहुत अच्छा गाइडलाइन दी है एवरीथिंग मैक्वायरी यूनिवर्सिटी के बारे में और स्पेशली वो स्टूडेंट्स जो मैक्वायरी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना चाह रहे हैं जैसा कि अभी मिस्टर ने बताया एडमिशन ओपन है अपना टाइम वेस्ट किए बगैर हमें अपने डॉक्यूमेंट्स फॉरवर्ड कीजिए जो स्पेशल मिस इरम से मिलना चाह रहे हैं मिस इरम अवेलेबल होती है हमारे मेन हेड ऑफिस में इस्लामाबाद में बिवर्ली सेंटर में हमारा एचआर कंसल्टेंट्स का ऑफिस है स्पेशली वो स्टूडेंट जो इस्लामाबाद से बिलोंग करते हैं वो मिल सकते हैं मिस इरम से हमारे ऑफिस में विजिट कर सकते हैं अपने तमाम एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स प्लस एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स की कॉपीज के साथ या फिर उनको अपने डॉक्यूमेंट्स व्हाट्सएप कर सकते हैं तो आपका डॉक्यूमेंट्स देकर एनालिसिस किया जाएगा कि क्या आप एलिजिबल हैं या नहीं आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी आपको बेस्ट ऑप्शंस प्रोवाइड की जाएगी तो फौरन से अपना टाइम वेस्ट किए बगैर आप अभी मिस इरम को इनके नंबर पर 03225757804 पर अभी मिस इरम को आप अपने डॉक्यूमेंट्स व्हाट्सएप कीजिए अपने माइंड की जो भी कंफ्यूजन है इसके अलावा भी जो भी फॉर एग्जाम्पल अगर कोई मिस भी हो गया चीज क्लियर करना चाह रहे हैं तो फौरन से आप मिस इरम से कॉन्टेक्ट कीजिए अपनी कन्फ्यूजन को क्लियर कीजिए अपने डॉक्यूमेंट्स इनको फॉरवर्ड कीजिए बगैर हेजिटेशन के अपने डॉक्यूमेंट्स फॉरवर्ड कीजिए आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी इसके अलावा स्पेशली वो स्टूडेंट्स जो अभी कमिंग इनटेक के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं उनको मैं ये कहना चाहूंगा स्पेशली सबसे पहले इंटर के स्टूडेंट्स जो रिजल्ट वेटिंग भी है वो भी अप्लाई कर सकते हैं ए लेवल्स के रिजल्ट स्टूडेंट्स वेटिंग भी अप्लाई कर सकते हैं बैचलर्स के जिनका भी रिजल्ट वेटिंग है वो हमें अपने डॉक्यूमेंट्स दें हम उनका कंडीशनल ऑफर मंगवाएंगे और कंप्लीट इंफॉर्मेशन में प्रोवाइड होगी आपका एडमिशन हम मंगवा लेंगे जो बाकी रिमेनिंग डॉक्यूमेंट्स है या आईएस है वो आप बाद में भी हमें क्लियर करके अपना फॉरवर्ड कर सकते हैं तो मैं अपना आज का यहाँ पर सेशन एंड करूंगा जाने से पहले एक दफा मैं सिर्फ आपका थैंक यू करना चाहूंगा आप हमें ज्वाइन किया और जाने से पहले आप कुछ हमारे व्यूअर्स को स्टूडेंट्स को कहना चाहेंगे Yes, definitely. First of all, thank you very much for having me in this session and for the students. I really would like to ask that you should apply for the upcoming intake to the Macquarie University. Whoever is interested in any particular field, आप जरूर apply करें अपनी अपनी applications हमें forward कर सकते हैं. The numbers are being displayed on the screen. हमारा email है, हमारा Facebook page है. You can apply. And for next, what I would like to say that stay tuned to the HR Consultant Facebook page. We are coming up with regular Facebook sessions. I hope you find this information helpful for your admission and rest of the process. Thank you so much. Take care. Thank you.
थैंक यू मिस हिरन। और इसके साथ मैं एक और चीज यहाँ पर अपने व्यूवर्स को क्लियर करना चाहूंगा, स्पेशली जो पूरे पाकिस्तान से स्टूडेंट्स देख रहे हैं, तो फॉर एग्जाम्पल जैसे हमसे किसी टाइम पे कॉन्टेक्ट आपका नहीं हो पा रहा किसी रीजन की वजह से, तो आप फॉरन से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं 03464747043 पर, अपने डॉक्यूमेंट्स व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पर, आपको उसी टाइम आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी, एनालिसिस किया जाएगा डॉक्यूमेंट्स का जो पाकिस्तान से रहने वाले स्टूडेंट्स हैं स्पेशली वो स्टूडेंट्स। एक चीज मैं यहाँ पर एक और चीज क्लियर करना चाहूंगा कि उन स्टूडेंट्स को भी फैसिलिटेट किया जा रहा है, ऑनलाइन फैसिलिटेट किया जा रहा है, स्पेशली वो बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो हमारे ऑफिस विजिट नहीं कर पाते हैं, स्पेशली ऐसे सिटीज हैं कि जो विजिट नहीं कर पा रहे होते, तो उन स्टूडेंट्स के लिए वो भी एच आर फैसिलिटेट करा प्रॉपर, वो अपने स्टूडेंट्स जो हैं अपने डॉक्यूमेंट्स हमें व्हाट्सएप करें, हमारे जो दिए गए नंबर हैं इन पर व्हाट्सएप करें, मिस इरम को व्हाट्सएप कर सकते हैं 03225757804 पर, आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। तो आज का मैं अपना सेशन यहीं पर एंड करना चाहूंगा, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।